दोस्तों अगर आप मकान बनाने के लिए लेआउट डालने जा रहे हैं तो आपको ध्यान देना है कि लेआउट डालने के बाद जो खुदाई का कार्य होगा वह दोस्तों अगर आप मशीन से करवाते हैं जेसीबी से करवाते हैं तो कुछ इस प्रकार से प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। गड्ढे का जो साइज होता है दोस्तों छोटा हो जाता है, बाद में फाउंडेशन उसके अंदर प्रॉपर नहीं आ पाती है, साथ साथ फाउंडेशन का शेप एंड साइज भी खराब होता है और कॉलम भी सेंटर में नहीं होता है। तो आपको ध्यान देना है दोस्तों, प्रॉपर ड्रेसिंग करवाना है या फिर मैन्युअली खुदाई करके आपको कुछ इस प्रकार से कार्य करना ताकि फाउंडेशन अच्छे से बन जाए, सेंटर में कॉलम रखा जाए। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।